सो हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारे पास ओला S1 एयर की बैटरी है जो कि डीप डिस्चार्ज हो चुकी थी और अब हमने इसको रिपेयर कर दिया है। ये 1 महीने पहले हमारे पास बैटरी आई थी तो इसको हमने रिपेयर कर दिया। 100% वर्किंग है ये। थोड़ा इसको टेस्टिंग में टाइम लगा बट अब ये ओके है बिल्कुल। अब हमने इसे कस्टमर को दे दी है, ये जा रहे हैं इसे लेके। और अगर आपको भी कोई अपनी ओला की बैटरी रिपेयर करानी है या कोई भी लिथियम आयन की बैटरी तो हमारे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।